क्या आप जानते हैं, जब आप खांसते हैं तो आपके मुंह से हवा 800 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा की रफ्तार से बाहर निकलती है। ये वही स्पीड है जिससे एक जेट प्लेन आसमान में उड़ता है। सोचिए, आपके अंदर कितनी ताकत छिपी है। यही नहीं, छींकने पर यह स्पीड 1000 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है, यानी एक बुलेट ट्रेन से भी तेज। अब सोचिए, अगर इंसान में इतनी ताकत होती है तो कुदरत में कितनी होगी, है ना मजेदार बात। ऐसी ही और रोचक जानकारियों के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।